नमस्कार मित्रों, ओम इलेक्ट्रिक में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे सोलर पैनल कैसे ठीक कर सकते हैं हम घर पे ही आसानी से। तो सबसे पहले दिखा दूं कि जो ये सोलर पैनल है 100 वोल्ट का है और इसका फॉल्ट है कि ये जो वोल्टेज है सही नहीं निकल रहा है। 7.8 यानी कि 7-8 वोल्ट निकल रहा है। तो इसे कैसे ठीक कर सकते हैं, तो आइए देखते हैं दोस्तों। सबसे पहले इस जो ये पैनल है इसको हम इसका कनेक्शन हम जो कनेक्शन बॉक्स है उसकी तरफ आगे बढ़ के उसको ओपन मैंने पहले से ही कर रखा है, तो आपको दिखाता हूँ उसका कनेक्शन बॉक्स कैसा होता है। तो देख सकते हैं ये सोलर पैनल का कनेक्शन बॉक्स है। इसमें दोस्तों 2 डायोड लगे हैं और इस डायोड को कैसे हम चेक कर सकते हैं, तो इसके बारे में दोस्तों सबसे पहले मैं आपको दिखा दूं कि ये हमारा जो पैनल है ये कितने वोल्ट निकाल रहा है और जो पैनल का जो मेनू बोर्ड है उसमें कितने जो पैनल की जो डिटेल दी है उसमें कितने वोल्ट दिखाई दे रहे हैं, हमको लिख के दिए हैं। तो मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूं कि इसमें हमको जो वोल्टेज दिए हैं वो 100 वोल्ट की पैनल है, 21 वोल्ट वोल्टेज है और शॉर्ट सर्किट करंट 6.10 एम्पियर है और वोल्टेज 8 एन मैक्सिमम 5.17 वोल्ट दे रहा है और करंट 5.7 एम्पियर दे रहा है। तो इस तरह से दोस्तों इसमें डिटेल दी गई है और अब हम देखते हैं कि हमारा जो पैनल है वो वाकई में यानी कि रियल में कितने वोल्ट अभी दे रहा है। तो जो ए प्रोड है जिसमें कनेक्शन है हम देख सकते हैं 7.8 यानी कि 7.8 एम्पियर जो वोल्टेज दे रहा है। तो सबसे पहले हम इसके लिए डायोड चेक कर लेते हैं कि जो हमारा डायोड लगा है जो पैनल बोर्ड में सही है या नहीं है। तो दोस्तों ये हमारा जो पैनल बोर्ड में डायोड लगा हुआ है वो सही दिखाई दे रहा है, लेकिन हम क्या करेंगे कि इसको हम इसका जो कनेक्शन है ओपन करके इसको एक बार चेक करेंगे ताकि हमारा जो पैनल है उसको अच्छी तरह से हम रिपेयर कर सकें। तो अब क्या करते हैं दोस्तों कि हम सोल्डरिंग की मदद से इसको निकाल लेंगे बाहर ताकि हमको इस डायोड को चेक करने के लिए आसानी से चेक कर सकें। दोस्तों आप हमारे चैनल में नए हैं तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हमारे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों ये जो डायोड है वो हमने बाहर निकाल लिया है और इसको हम चेक करेंगे। जो हमारे एप्रोड वायर में कनेक्स एक साइड हमने सुई लगाई है वो एक साइड ओपन छिड़ा है, उसको न्यूट्रल और जो हमारा मल्टीमीटर में जो पिन लगा हुआ है यानी कि जो प्रोड है उसमें एक साइड ओनली छिड़ा है, उसको हम न्यूट्रल देंगे और उसमें फेस देंगे। अब दोस्तों हमारा जो डायोड है एकदम सही है, इसलिए हम इसको फिर से लगा देंगे सोल्डरिंग की मदद से। इसी प्रकार हम दूसरा डायोड भी इसी तरह लगा देंगे ताकि जो हमारे दोनों डायोड है वो अच्छी तरह से लग जाए। और तो हमारा जो ये डायोड है वो हमने अच्छी तरह से लगा दिया है। तो इस प्रकार जो हमारा डायोड हमने चेक कर लिया है वो एकदम ठीक है। और अब हम इसका जो दूसरा फॉल्ट है वो आपको दिखाने की कोशिश करेंगे कि वाकई में ये जो वोल्टेज कम दे रहा है इसका वाकई प्रॉब्लम क्या है। तो दोस्तों मैंने जो ये पैनल है ये अच्छी तरह से देखा तो मुझे यहाँ जला हुआ दिखाई दे रहा है। तो अच्छी तरह से मैं आपको इस ऐसा होने पर आप कैसे इसको ठीक कर सकते हैं
तो मैंने इसे साफ़ कर लिया है और अब आप कैसे इसको ठीक कर सकते हैं। तो सबसे पहले जो ये पट्टी है इसको हम सोल्डरिंग आयरन मदद से हम सोल्डरिंग कर देंगे, ताकि जो हमारी जो सोलर की दूसरी जो पट्टी है उसको इसके ऊपर आसानी से लगा सकें। तो आप देख सकते हैं हम कैसे जो हमारी दूसरी पट्टी है इसको हम लगाएंगे। जो हमारा आधी पैनल चल रही थी और आधी पैनल नहीं चलती थी, इसकी वजह से ही नहीं चल रही थी। और हम अब आपको इससे कैसे ठीक करेंगे और इसका ठीक होने के बाद कितने वोल्टेज दे रहा है वो भी आपको दिखाएंगे। तो इस तरह से हम इस पैनल को सोल्डरिंग आयरन की मदद से हमने फिर से इसको ठीक कर लिया है। और आप घर पर भी कर सकते हैं बिना किसी जो इलेक्ट्रिशियन नहीं जानता वो भी कर सकता है। तो इस तरह से जो हमारा पैनल है वो अच्छी तरह से ठीक हो गया। और अब जो लाइन है, जो पट्टी दूसरी पट्टी है, इसको भी हम इसी तरह से लगा देंगे, ताकि जो हमारा वोल्टेज है वो सही ठीक हो जाए। और अब आप देख सकते हैं मैंने इसको सोल्डरिंग कर दिया है। तो अच्छी तरह से हमारा सोल्डरिंग कंप्लीट हो गया है। और इसका जो वोल्टेज है वो कितना निकल रहा है मैं आपको दिखा। ठीक होने के बाद हमारे पैनल 18.9 वोल्ट निकल रहा है। धन्यवाद।